अगर आप भी बिल्ली पालते हैं तो ये 3 गलतियां आपकी बिल्ली के लिए जानलेवा साबित हो सकती हैं। नंबर 1, बिल्ली को लंबे समय के लिए पिंजरे या केज में बंद करना। बिल्लियां एक्सप्लोर करने के लिए पैदा होती हैं। उन्हें बंद कर देना उन्हें एंग्शियस, स्ट्रेस्ड और यहाँ तक कि डिप्रेस्ड भी बना सकता है। केज का इस्तेमाल सिर्फ उसी समय करें जब बिल्ली बीमार हो या रिकवरी में हो। नंबर 2, बिल्ली को बार बार नहलाना। बिल्लियां रोज खुद को ग्रूम करती हैं। ज्यादा नहलाने से उनकी त्वचा के नेचुरल ऑयल्स खत्म हो जाते हैं, जिससे इरिटेशन, खुजली और इन्फेक्शन तक हो सकता है। नंबर 3, जानने से पहले अगर आपकी बिल्ली हेल्थी है तो वीडियो को लाइक करें। नंबर 3, ये सोचना कि जितनी मोटी बिल्ली उतनी क्यूट। मोटापा बिल्ली के जोड़ों पर दबाव डालता है और डायबिटीज और लिवर डिजीज का खतरा बढ़ा देता है, जिससे उसकी जान भी जा सकती है। हेल्थी बिल्ली ही खुश बिल्ली होती है। क्या आपकी बिल्ली हेल्थी है? मुझे कमेंट में बताइए।